तो गाइस कैसे हो सारे। तो आज मैं सबसे मोस्ट अवेटेड वीडियो बनाने वाला हूँ बिरयानी का, जो कि मेरे को सबसे पहली बार बिरयानी लवर, तो बिरयानी तो अच्छा लगेगा। तो गाइस मैं जमशेदपुर का बेस्ट बिरयानी का वीडियो बनाने वाला हूँ, यहाँ पर आया हूँ और मैं तो वेट नहीं कर पा रहा हूँ मुझे इसका वीडियो बनाना। और हाँ गाइस मैंने जमशेदपुर में बहुत सारा बिरयानी का ट्राई करा, लेकिन मेरे को यहाँ पर ही सबसे ज़्यादा अच्छा लगा। तो अब देखता हूँ वीडियो में आपको कैसा लगता है। अगर आप टेस्ट करोगे, आपको अच्छा लगा तो मेरे को भी कमेंट करके बताना। तो मैं इस वीडियो को स्टार्ट करता हूँ और आप तब तक शॉर्ट देखो। तो गाइस बिरयानी अभी जस्ट बन के रेडी हुआ और बहुत ही ज़्यादा गर्म है। मैंने 2 मिनट वेट भी करा था, ऐसा नहीं है 2 मिनट मैंने वेट करा था बिरयानी के लिए, 2 मिनट इतना ज़्यादा। तो गाइस बस ये मैं खुद यही चाहता था, मैं आऊँ दुकान में और बिरयानी गरम गरम सर्व हो। क्या मज़ा आता है ना बिरयानी खाने में। मैं पूछ लूँगा चिकन बिरयानी या मटन बिरयानी है कि नहीं, जो भी होगा। अगर मटन रहा मैं तो मटन ही प्रेफर करूँगा। वेलकम टू अवर चैनल फूड इज विथ योर हंगरी ब्रदर। ये मटन बिरयानी मिलता है, मटन का ऑर्डर देने से ऑर्डर हम बना देते हैं। अच्छा, तो गाइस ये बोल रहे हैं अगर कोई यहाँ पर मटन बिरयानी खाने आता है तो अगर आप ऑर्डर दोगे तो आपको मिल जाएगा। तो फिलहाल मैं चिकन बिरयानी खाता हूँ, मैं यहाँ का चिकन बिरयानी का फ़ैन हूँ। तो मेरे को 1 प्लेट चिकन बिरयानी लगा दीजिए। बहुत ज़्यादा गर्म है, अभी अभी जस्ट बना है। तो आप लोगों के लिए स्पेशली अभी बनवाया है। मेरा बिरयानी तो आ गया है और मैं जितनी बार यहाँ पर आया हूँ ना खाने के लिए, मेरे को हर बार बहुत ही गजब लगा है। और अब मैं सोचा कि मैं वीडियो ही बना लूँ तो आप लोगों के पास चल जाएगा। और ये सच में जमशेदपुर का बेस्ट बिरयानी है। एक मिनट कमिट करने से पहले मैं एक बार टेस्ट कर लेता हूँ। और हाँ गाइस आया हूँ तो पेट भर के जाऊँगा। सो लेट्स गेट स्टार्टेड इन 3, 2, 1। एज यूजुअल ऑसम, मतलब कि बहुत गजब टेस्ट है। आपको शायद भरोसा नहीं हो रहा होगा ना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, एड्रेस का। जल्दी यार आओ, ट्राई करो जमशेदपुर का। मैं रेकमेंड करता हूँ, हाईली रेकमेंड, कि जमशेदपुर का ये बेस्ट बिरयानी है। इससे अच्छा बिरयानी शायद अगर आप खाए होगे तो मेरे को कमेंट करके बताना। पहले यहाँ पर खा लो, उसके बाद ही बताना। तो अब पेट भर लेता हूँ। चिकन का पीस देख रहे हो क्या सही है। मतलब गाइस ये मेरे को टोटल फुल प्लेट आपको 110 रुपये का पड़ता है। तो टेस्ट चिकन में इतना ज़्यादा सॉफ्टनेस है ना, ये देखिए ऐसे टूट जा रहा है चिकन। और उसके साथ अंडा दिया गया हो, एक बड़ा सा आलू और 2 बड़ा चिकन पीस मिलता है। और रायता देखिए, रायता की क्वालिटी भी कितना सही है। तो गाइस आओ यहाँ पर 110 रुपये है ना, बेस्ट बिरयानी है, बेस्ट। ऐसे ही आपका हंगरी ब्रदर यहाँ पर खाने नहीं आता, एक बार खा के देखो, पता चल जाएगा। मैंने इसको बोला था कि मत खा के आना, ये मैंने इसको बोला था कि मत खा के आना, आज बिरयानी का व्लॉग बनाने जाना है। ये इतना सारा आलू पराठा खा कर आया ना, कोई नहीं, पैसा बच गया और कुछ नहीं।
भैया थोड़ा रायता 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 भी एक नंबर है, एक नंबर। गाइस 110 रुपये में ना वर्थ। तो गाइस मेरा पेट भर गया और ये पेट भरने लायक खाना था 110 रुपये में। बेस्ट बिरयानी जमशेदपुर में कहीं नहीं मिलेगा। तो गाइस मैं इस वीडियो को एंड करता हूँ। अगर ये वीडियो को अच्छी लगी हो इस वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो को शेयर कर देना और वीडियो को नीचे कमेंट करके बताना आपको कैसा लगा, दिखने में कैसा लगा। आओगे खाओगे कमेंट तो करोगे, मेरे को पता है। और मेरे को इंस्टाग्राम में फॉलो कर लेना, यहाँ पे डीएम भी कर सकते हो कि आपको कैसा लगा नहीं लगा मेरे को ये बताने के लिए। और हाँ गाइस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, सब्सक्राइब करना बनता है इतना अच्छा अच्छा फूड जो दिखाता हूँ। तो तब तक के लिए बाय, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।